मेरे मोहल्ले की बिजली कौन काट रहा है बार बार? कौन है मेरे इलाके का बिजली वाला? बहन अबे बिजली के खंभे पे चढ़ के मारूंगा तेरे को साले। हाय गर्मी, दिन में 75 बार बिजली काटते हैं। भरी दोपहर में बिजली काट दी, सोने का टाइम हो बिजली काट दी, खाने का टाइम हो बिजली काट दी। अरे तुम्हारे पास और कोई काम धंधा नहीं है क्या सालो? जब देखो तब खंभे पे चढ़ के बिजली काटते रहते हो। हाय गर्मी, ठंडी के मौसम में तो लाइट नहीं काटते तुम, ठंडी के मौसम में गू खा रहे होते हो क्या? गर्मियाँ आते ही बेलने चले आते हो हमें। हाय गर्मी, ऊपर से इनका ट्रांसफार्मर, जब देखो तब ट्रांसफार्मर फट जाता है। अबे ट्रांसफार्मर के पिछवाड़ा जो बार बार फटता रहता है। हाय गर्मी, जैसे ही मैं बाल्टी लेके कूलर में पानी भरता हूँ लाइट गई, जैसे ही सोचता हूँ कूलर चला के सो जाऊँ लाइट गई, जैसे ही मुझे नींद आने वाली होती है लाइट गई। अरे क्या हो रहा है ये?